नमस्कार दोस्तों, एसएस एंटरप्राइज में आपका स्वागत है। हमारा एक नया सोलर आटा चक्की प्लांट लगा हुआ है कानपुर देहात के बनीपारा एरिया में, जिनही गांव पड़ता है। और यहाँ पे जैक्सन सोलर के 550 वाट के 30 पैनल लगे हुए हैं। आप काम की क्वालिटी आप देख सकते हैं, प्रॉपर फाउंडेशन वर्क हुआ है और यहाँ पे ब्रेसिंग लगी हुई है, क्रॉस एंगल, ये पूरा काम हुआ है। और काफ़ी हाइट पे पैनल लगे हुए हैं क्योंकि इनकी छत जो थी साउथ डायरेक्शन में थोड़ा कम चौड़ी थी, तो इसलिए हाइट देनी पड़ी हमको। वैसे इतनी हाइट देना कोई मैंडेटरी नहीं है, लेकिन छत का डायरेक्शन थोड़ा गलत था इसलिए हुआ है। और काम का आप क्वालिटी देख सकते हैं, जो पैनल है वो बिल्कुल सही लाइन पे लगे हुए हैं। काम करना ही नहीं, अलाइनमेंट भी बहुत ज़रूरी है। विदाउट अलाइनमेंट भी सर काम अच्छा नहीं लगता है। काम तो करता है लेकिन काम अच्छा नहीं लगता है। काम अच्छा लगना चाहिए, दिखने में सुंदर लगना चाहिए प्लांट, हमारी यही कोशिश रहती है। क्योंकि काम तो कर ही रहे हैं सभी जगह। भैया कम से कम 5-6 महीने पहले हमें एडवांस दे चुके थे, अपना बुकिंग करवा चुके थे, क्योंकि इस एरिया में हमारे काफ़ी प्लांट लगे हैं, उनको हमारा काम काफ़ी अच्छा लगा है। इसलिए इन्होंने 5 महीना 6 महीने इंतज़ार किया, क्योंकि ये बिल्डिंग बननी थी पूरी। इसको बनने में 5-6 भैया बिल्डिंग बनने में कितना टाइम आपको लगा होगा? लगभग 5-6 महीने लग गए होंगे घर ये बनने में। हाँ, 4 महीने का सम टाइम लग गया था इसमें। और मैं अभी भैया से पूछूंगा फीडबैक उनका, और हमारा काम उनसे पूछूंगा कैसा हुआ है, और हमसे ही उन्होंने प्लांट क्यों लगवाया, ये भी बहुत ज़रूरी है। कोई इंसान अगर 4 महीने 5 महीने इंतज़ार कर रहा है तो कुछ तो काम में बात होगी सर। और ये हमारे आरिफ भैया, आप आरिफ भैया है ना, आप सर कुछ कहना चाहेंगे हमारे बारे में? बताइए सर, हमारा काम कैसा रहा? आपका काम सबसे बेहतर है। और इसके बाद जो आपने प्लान लगाया है जी अभी तक तो जब बादल थे जी तभी मेरा काम कर रहा था जी समथिंग 1.5 कुंटल आटा निकाल रहा था जी, सही धूप में निकलती है जी। वैसे 2 कुंटल के करीब आटा निकाल रहा और 2.5 कुंटल दाना निकाल रहा है। अगर धूप तेज़ होगी तो आपको उम्मीद है कि और आटा निकालेगा ये? समथिंग 3 कुंटल जाएगा, समथिंग 2.5-3 कुंटल जाएगा। ठीक है। और हमारे काम के बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे? काम करने का तरीका आपका सबसे बेटर है, इसीलिए आपको विश्वास था, इसीलिए मैंने आपसे लगवाया है। अगर मैं किसी के आए थे काफ़ी लोग मेरे पास, मैं आपका 7 लाख में लगा दूंगा, कोई कहता था 7-20 में लगाऊंगा। मैंने किसी भरोसा नहीं किया, मैंने केवल एसएस एंटरप्राइजेस पे ही भरोसा किया था, क्योंकि चारों तरफ इन्हीं के ही प्लांट भैया के लगे हुए हैं। अच्छा, और कुछ कहना चाहेंगे? हम आपने हमारा 4 महीने इंतज़ार क्यों करा? मैंने 4 महीने इसलिए, क्योंकि मेरा घर अभी थोड़ा बना नहीं था। हाँ। इसके बाद विवाद हो गया। इसके बाद मैंने इसलिए क्योंकि काम मैंने देखा चारों तरफ, जब इधर उधर जाते रहे तो देखा जहाँ भी गए वहाँ पर एसएस एंटरप्राइजेस के ही प्लांट लगे हुए थे। और मैं जब वहाँ पता किया तो वहाँ का काम भी अच्छा मैंने देखा, तो भी मैंने इन्हीं से प्लान लगाने का प्लांट लगवाया आपने ना, ये कहना चाह रहे हैं आप। बहुत अच्छा। इधर तो हमारे आसपास और भी प्लांट लगे ही हैं। हाँ जी सर, लगे हैं ना सर? जी सर। ठीक ठीक। अभी हम लोग आपको नीचे ले चलते हैं एक बार, और वीडियो को ही पॉज नहीं करूँगा ताकि आप लोगों को एडिट ना लगे। पूरा प्लांट दिखा देता हूँ। मोनो पर का हाफ कट पैनल है ये। घर बड़ी जल्दी बना दिया। और इनका अभी तो भैया फ़िलहाल एक चक्की चला रहे हैं, इसके जब इनके पास नहीं है, और साथ में इंजन रखा हुआ है। कभी अगर बादल आदल आते हैं, इनका सही से काम नहीं करता है तो ये इनकी मोटर लगी है। आई थिंक 15 HP की मोटर है, ये 15 HP मोटर है। ये इनकी चक्की लगी हुई है, इसमें आप देख सकते हैं आटा निकल रहा है। ये भैया आटा है, ये आटा है ना? कितने इंची चक्की है ये? 24 इंची चक्की है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों से भी, आप लोग ऐसे ही हमें काम देते रहेंगे आगे भी। और हमारे 2 चैनल हैं, सिंह सोलर एनर्जी एंड जोशी सोलर टेक, उन दोनों चैनलों पे ये वीडियो चली जाएगी। आप उन चैनल पर भी जाके हमारा फीडबैक दे सकते हैं, कस्टमर रिव्यू देख सकते हैं।
जो काफ़ी अच्छा है। और ये हम लोग अभी तक कम से कम 200-300 प्लांट लगा चुके हैं। ये सब आपकी मोहब्बतें हैं, हमारा कुछ नहीं है इसमें। हम लोग तो सिर्फ माल बेचने के लिए बैठे हैं, जरिया आप हैं उसका। ऐसे ही आप लोग सपोर्ट बना के रखना, तभी कुछ हो पाएगा सर। धन्यवाद, नमस्कार। और आखिरी में कुछ कहना चाहेंगे सर? लास्ट लाइन। बहुत बढ़िया।